विरासत बंद पड़ी स्पिनिंग मिल, जो कि 1974 के अंदर इस हमारी स्पिन फेड इकाई को यहाँ के उस समय तत्कालीन आवश्यकता के अनुसार यहाँ हनुमानगढ़ में इस यूनिट को शुरू किया गया था। ये यूनिट ये सोच करके हमारे इलाके के अंदर यहाँ तत्कालीन नेताओं ने ये सोच करके इस यूनिट को यहाँ लगाया था, क्योंकि हमारा इलाका जो है वो कॉटन बेल्ट है, और कॉटन बेल्ट है तो इलाके के अंदर अगर एक बड़ी कॉटन की इकाई लगेगी तो निश्चित रूप से ये किसानों को कॉटन का भाव अच्छा मिलेगा, इलाके के अंदर लोगों को रोज़गार मिलेगा और इलाके का एक इंडस्ट्रियल और एक कॉमर्शियल डेवलपमेंट भी होगा। इस सोच के साथ इस स्पिन फेड इकाई को यहाँ स्थापित किया गया था 1974 में। उसके बाद में इस स्पिनिंग मिल जिस भाव से इसको स्थापित किया गया था, ये बहुत अच्छी चली, और ये इतनी अच्छी चली कि इस मिल का धागा पूरे एशिया के अंदर 7 बार इस मिल के बने हुए धागे को पूरे एशिया के अंदर टॉप धागा मान करके 7 बार इसके मिल के धागे को सम्मानित किया गया पूरे एशिया के अंदर। लगातार इसमें जब ये मिल शुरू हुई थी उससे लेकर के और जब तक ये बंद हुई 5000 से लेकर के और 1000 तक श्रमिकों ने इसमें काम किया। इसमें 3-4 इसके अंदर शिफ्टें चलती थीं। और यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ आपको कि ये मिल कभी भी घाटे में नहीं रही। जब इस मिल को बंद किया गया 2015 में, तो तत्कालीन बीजेपी सरकार जो कि इस कुंठा से ग्रसित थी कि इस मिल घाटे में है, मिल कभी भी घाटे में नहीं रही। इस मिल के 8 करोड़ रुपए 1996 के अंदर भैरव सिंह जी के सरकार के समय एक फाउंडेशन बनाया गया, जिस फाउंडेशन के अंदर गंगापुर और गुलाबपुरा की मिलों को जोड़ दिया गया। यानी कि हमारी जो ये स्पिनिंग मिल थी, इसको उन स्पिनिंग मिलों के साथ जोड़ करके एक फाउंडेशन बनाया गया जो स्पिनिंग मिल्स ऑलरेडी पहले से घाटे में थी। उन मिलों का घाटा पूरा करने के लिए, उन मिलों को एक सपोर्ट देने के लिए एक फाउंडेशन बनाया गया, और बना करके और हमारी इस विरासत को, इस मिल को उस फाउंडेशन में शामिल कर दिया, जिसका रिजल्ट ये आया कि इस मिल के 8 करोड़ रुपए गंगापुर और गुलाबपुरा के मिल के घाटे को पूरा करने के लिए यहाँ से उधार दिए गए। एक लिखित में तत्कालीन जो यहाँ के जीएम थे और गंगापुर गुलाबपुरा के जीएम थे, उनके बीच में एक समझौता हुआ। उस समझौते के अंदर यहाँ के 8 करोड़ रुपए हमारे इस मिल की कमाई, इस मिल में काम करने वाले हमारे श्रमिक साथियों की खून पसीने की गाड़ी कमाई के 8 करोड़ रुपए उन मिल के प्रबंधन कमेटी को दे दिए गए, जिसका कुछ समय तक तो उन्होंने ब्याज दिया, लेकिन बाद में उन्होंने ब्याज देना भी बंद कर दिया, जिसको अगर आज माने तो वो 65 करोड़ से ज़्यादा की वो राशि आज हो चुकी है। हालात ये हैं, इसको लेकर के जब ये 2015 में बंद हुई, बंद होने के बाद में यहाँ हम सब लोगों ने, हमारे श्रमिक साथियों ने मिलकर के यहाँ एक लंबा आंदोलन किया। उस आंदोलन के अंदर पूरे शहर ने हम सबका साथ दिया, और सबकी ये मंशा थी कि भी ये मिल चले, क्योंकि इस मिल में जिस समय इसको बंद किया गया उस समय 737 हमारे श्रमिक ऑन रोल काम कर रहे थे। उनकी जो तनख्वाह सैलरी थी वो सब सारा रुपया हमारे हनुमानगढ़ के मार्केट में घूम रहा था। लगभग हर महीने का 1 करोड़ रुपए की राशि हमारे जो मार्केट में हमारे छोटे छोटे दुकानदार साथी हैं उनको उसमें रोटेट हो रहा था। लेकिन जैसे ही ये बंद हुआ, वो रोटेशन बंद हो गया, तो जो छोटे दुकानदार लोग थे उनके आगे रोजी रोटी पर सवाल खड़ा हो गया, और जो हमारे 737 श्रमिक थे उनकी हालत बहुत ज़्यादा स्थिति दयनीय हो गई। लगातार इस मिल के लिए हम लोगों ने 4 साल तक हम यहाँ लड़ाई लड़ी। ये आंदोलन राजस्थान का सबसे लंबा चला श्रमिक आंदोलन भी है आज तक, क्योंकि पीतल फैक्ट्री की बात कर लें हम जयपुर की, चाहे हम और अन्य इकाइयों की बात कर लें, चाहे कोटा की डीसीएम फैक्ट्री की बात कर लें, चाहे गंगानगर जेसीटी की बात कर लें, 4 साल तक कोई भी श्रमिकों का आंदोलन नहीं चला। और सफल भी ये इस आंदोलन में मैं मानता हूँ कि भी ये आधा ये सफल इसलिए रहा क्योंकि श्रमिकों का जो संघर्ष था वो उससे कहीं ना कहीं बीजेपी सरकार भयभीत हुई। और हमारे को तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने, हम लोग अनशन पर बैठे। हमारे उस समय यहाँ जो हमारे जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं वो भी उस समय आए, यहाँ लाठीचार्ज हुआ, हम लोगों के चोटें भी लगी। और उसके बाद में जब हमने आमरण अनशन किया तो ये बीजेपी सरकार झुकी। मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री कार्यालय में वार्ता के लिए हमारे शिष्टमंडल को आमंत्रित किया। उस दौरान जो वार्ता हुई, उस वार्ता के अंदर ये तय हुआ कि जो हमारे श्रमिक हैं उन सभी की जो तनख्वाह की जो राशि बकाया थी, लगभग 4-5 महीने की उस समय राशि बकाया थी, वो सारी राशि सरकार रिलीज करेगी तुरंत।
और 2 महीने के अंदर अंदर इस मिल को चलाया जाएगा और जल्द ही इसके लिए सरकार नीति बनाएगी कि जो श्रमिक यहाँ काम नहीं करना चाहते उनको वीआरएस दिया जावे और जो वीआरएस नहीं लेना चाहते, जो हमारे पढ़े लिखे यहाँ बेरोजगार श्रमिक जो यहाँ काम कर रहे थे, उनको अन्य विभागों में समायोजित करें। ये एक समझौता मुख्यमंत्री कार्यालय के अंदर तत्कालीन बीजेपी गवर्नमेंट के मुख्यमंत्री के साथ में और उनके सेक्रेटरी और हमारे श्रमिक प्रतिनिधि मंडल के बीच में ये एक समझौता तय हुआ था। तत्कालीन जिला कलेक्टर रामनिवास जी ने उस समझौते पर सरकार के प्रतिनिधि के रूप में हस्ताक्षर भी किए थे, वो समझौता भी हमारे पास है। और उसके बाद में हमारे जो श्रमिक साथी हैं, उन श्रमिक साथियों को सिर्फ 4 से 5 महीने की तनख्वाह रिलीज हुई। उसके बाद में सरकार का वही रवैया रहा। फिर दोबारा से हम लोगों ने मूवमेंट शुरू किया, फिर आंदोलन तेज हुआ, फिर हमारे श्रमिक साथी अनशन पर बैठे। सरकार का सिंहासन जब हिला तो फिर तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे जी जो हैं वो जागी और उनकी आँख खुली। आँख खुलने के बाद में उन्होंने एक पॉलिसी बनाई, एक समिति गठित करी। तत्कालीन गृह मंत्री गुलाब चंद कटारिया जी की अध्यक्षता में एक 4 मंत्रियों की और फाइनेंस सेक्रेटरी और उसमें 2 IAS और थे, उनकी कमेटी बनाई गई। उस कमेटी के अंदर ये तय किया गया कि श्रमिकों को वीआरएस देने की पॉलिसी जल्द ही सरकार तय करेगी और तुरंत अन्य विभागों में इनका समायोजन भी किया जाएगा। इस तरह का आश्वासन दिया, लेकिन वो सिर्फ आश्वासन रहा। बार बार आंदोलन करने से जो कुछ मिला है हमारे इस मिल के श्रमिकों के साथियों को, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये किसी ने खैरात नहीं दी है, ये इन लोगों का संघर्ष था, ये हम लोगों की लड़ाई थी उससे। और ये पूरे देश के अंदर अपने तरह का एक पहला मामला है। ये एक मिसाल भी है कि किसी भी सहकारी संस्था में काम करने वाले श्रमिकों को उस इकाई के बंद होने के बाद में वीआरएस के पैसे मिले हों और उनको अन्य विभागों में समायोजित किया गया हो। जब सरकार को ये पता चल गया कि ये श्रमिक पीछे नहीं हटेंगे, ये अपनी जान की बाजी लगाने के लिए तैयार हैं, तो सरकार सरेंडर हुई और सरकार ने इनको 500 श्रमिकों को हमारे वीआरएस दिया और 250 श्रमिकों को हमने निरंतर आंदोलन करके लड़ के सरकार से, हमने यहाँ प्रभारी मंत्री थे उस समय तत्कालीन अजय सिंह किलिक, उनका घेराव किया। तत्कालीन केंद्रीय मंत्री निहाल चंद जी का हमने घेराव किया। यहाँ जब सरकार का कोई भी प्रतिनिधि आया, हमने यहाँ इस बात को लेकर के तत्कालीन गृह मंत्री गुलाब चंद कटारिया जी को भी काले झंडे दिखाए थे और हमने मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे जी का गौरव यात्रा का भी हमने विरोध किया था। और निश्चित रूप से उसी विरोध के चलते हुए और ये निरंतर 4 साल लंबे चले आंदोलन के बाद में ही ये श्रमिकों की सफलता हासिल हुई है। अब हमारा ये स्पिनिंग मिल चलनी चाहिए, अभी हमारी स्पिनिंग मिल चलनी बाकी है। हमारे 56 साथी जो हैं उनका अभी तक समायोजन नहीं हो पाया है। जो हमारे साथी लगे हैं, लगभग 125 साथी जिनको अभियोजन विभाग में भी लगाया हुआ है, उनका भी अभी स्थायी समायोजन जो है वो नहीं हुआ है। उसके लिए हम लोग प्रयासरत हैं। मुख्यमंत्री जी से भी मैंने भी मुख्यमंत्री जी को अवगत करवाया हुआ है। हमारे क्षेत्रीय विधायक चौधरी विनोद कुमार जी ने भी मुख्यमंत्री जी से बात करी है। विधानसभा चुनावों के अंदर हमने लोगों से वायदा भी किया, हमारे विधायक जी ने वायदा किया, इस मिल को चलवाएंगे। निश्चित रूप से ये मिल हर हालत में चलेगी। ये हमारा हम इसके लिए कृत संकल्पित हैं और ये इसके लिए चाहे हमारे को किसी हद तक जाना पड़े, इस मिल को हम चलवाएंगे। निश्चित रूप से ये मिल चलेगी और जो हमारे बाकी के श्रमिक बचे हुए हैं साथी, उन सभी का समायोजन भी हमारे को निश्चित रूप से करवाएंगे। और जिन साथियों का अभियोजन विभाग में रिवर डेपुटेशन हुआ है, उनका भी स्थायी समायोजन हम कराने के लिए कृत संकल्पित हैं। इसके लिए चाहे हमारे को कुछ भी क्यों ना करना पड़े, हर स्तर का प्रयास करके और हम इसको इनका समायोजन करवाएंगे और इस मिल को चलवाएंगे। ये हमारा संकल्प भी है। कि हमारे हनुमानगढ़ ज़िले की, बल्कि मैं ये कहूँगा पूरे राजस्थान की एक अपनी एक पहचान रखती थी, जो कि भाजपा सरकार में भाजपा की श्रमिक विरोधी नीतियों की वजह से वो स्पिनिंग मिल बंद हुई और हम लोगों ने उस संघर्ष को आज तक निरंतर बनाए रखा है। हमारे श्रमिक नेता हों, चाहे हमारे कांग्रेस के सौरभ राठौड़ जी हों, चाहे डूडी साहब हों, चाहे महावीर सिंह राठौड़ साहब हों, इन सभी लोगों ने स्पिनिंग मिल को बचाने के लिए पूरी लड़ाई लड़ी है। पूरा शहर हमारे साथ है, हमारे स्थानीय विधायक हमारे साथ हैं और अशोक गहलोत साहब से जो हमारा प्रतिनिधि मंडल है वो भी मिला था। उन्होंने भी आश्वासन दिया है और आश्वस्त किया है कि जल्दी ही इस स्पिनिंग मिल को शुरू किया जाएगा और हम लोग आशा करते हैं कि कांग्रेस गवर्नमेंट में ये जल्दी शुरू होगी।
हमारे हनुमानगढ़ की आन बान शान और मज़दूरों के लिए मजदूरी करने के लिए जो स्पिनिंग मिल थी, पिछली भाजपा सरकार में बंद हुई स्पिनिंग मिल, जिससे 750 मज़दूर बेघर हो गए थे। और हम लोगों ने जैसे ही स्पिनिंग मिल के श्रमिक नेता बड़े भाई सौरभ राठौड़ और सभी जो विजय सिंह चौहान, सभी मेरे मिल के श्रमिक नेता और सभी लोगों ने सहयोग कर स्पिनिंग मिल के लिए जो संघर्ष किया, सभी हम संघर्ष में साथ थे। और ये संघर्ष देखते हुए चलते हुए तो सरकार ने स्पिनिंग मिल के श्रमिकों को BRS दिया और स्पिनिंग मिल के जो लोग हैं अस्थायी लोग पे शिक्षा विभाग में भेजा गया उनको। और अब है जो वो श्रमिक एक अपने 125 के लगभग जो श्रमिक भाई हैं, उनका जो अभियोजन में है, कोई बैंक डिपार्टमेंट में है, तो उनका स्थायी रूप से जो समायोजन नहीं हो सका है। तो हम और हमारे चौधरी विनोद कुमार जी MLA साहब ने भी कहा था हमको भी हम इस मिल के चलाएंगे भी और अपने श्रमिकों का समायोजन भी होगा। तो हम ये चाहते हैं कि भी जो श्रमिक बचे हुए उनका समायोजन हो। स्थायी समायोजन होने से तो उनको रिलीफ मिलेगी और उसके बाद अगर मिल को भी हम चलाने का पूरा प्रयास करेंगे। और संघर्ष के लिए हमारे को अगर कहीं भी कोई भी करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, तो हम मिल के मजदूर और श्रमिकों के हमेशा साथ हैं। आपका परिचय? मेरा नाम निरंजन नायक है, पूर्व पार्षद वार्ड नंबर 44 से हूँ, वर्तमान में पार्षद पति हूँ वार्ड नंबर 59 से। मैं खेमचंद नाम है मेरा, स्पिनिंग में 56 आदमियों के अंदर मेरे का नाम है। उनको बाकी साथियों को 3 साल हो गए रोज़गार दिया है, मेरे को रोज़गार नहीं दिया। मेरे बच्चे भी शिक्षा पूरी ग्रहण नहीं कर सकते पैसों के अभाव से। घर का पालन पोषण भी नहीं हो रहा। मेरे सिर पर पहाड़ सा टूट पड़ा है। सरकार मेरे को कोई रोज़गार दिया जाए और कांग्रेस सौरभ भाई साहब का पूरा सहयोग है हमारे पीछे। आगे क्या होगा? आपके जैसे आधे बंदे लगा दिए और आधे नहीं लगा? हाँ जी, हमको लगाया नहीं, आधे बंदों को लगा, 176 आदमियों को लगा दिया गया। हमको 56 को सरकार अधिकारी बहाना करते हैं, इनकी हाजिरी कम है, बहाना करके हमको वंचित रख दिया। क्या रहेगा? हाँ जी, मिल के बारे में क्या रहेगा? संघर्ष करेंगे हम। क्या नाम? खेमचंद। और अब हमारा कुछ नहीं हो सकता, यही हमने सोच रखी है। लेकिन शहर के कुछ गणमान्य व्यक्ति हमारे साथ हैं, जैसे सौरभ भाई साहब, चौहान साहब, तो हमें सारी उम्मीदें इन्हीं सी है कि ये हमारा कुछ ना कुछ बेड़ा पार जरूर लगाएंगे। ये हमारे लिए दिन रात संघर्ष करते हैं और अभी जैसे हम बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन इनका हौसला हमारे साथ है। तो हम आगे भी संघर्ष करेंगे, करते आए हैं। जो 4 साल से उनके लिए कुछ किया है, तो हमें इनसे उम्मीदें हैं कि यही हमारे लिए भी कुछ जरूर करेंगे। क्या नाम? सहदेव सिंह। आदमियों में मेरा यहाँ पे नाम है और मैं फ़िलहाल कार्यरत हूँ। और जो ये समायोजन अभी तक जो है लगभग गवर्नमेंट कह रही है कि समायोजन किया जाएगा, लेकिन अभी 3 साल के आसपास हो चुका है, 4 साल हो चुके हैं, अभी तक समायोजन की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन समायोजन किया नहीं गया है। तो इस दौरान ये मतलब सरकार के
प्रति हम ये आश्वस्त हैं कि भाई कुछ ना कुछ हमारा ज़रूर करेगी, लेकिन कब करेगी अभी मतलब कुछ स्पष्ट नहीं कहा जा सकता। गवर्नमेंट की तरफ से भी यही होता है कि भाई हम जल्द ही कुछ करने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक फ़िलहाल कुछ नहीं किया गया है। और हमारे जो हमारे वरिष्ठ कांग्रेसी जो हमारे नेता हैं, उन्होंने काफ़ी लड़ाई लड़के हमको यहाँ तक पहुँचाया है, और आगे उनसे यही उम्मीद है कि हमारा समायोजन वो ज़रूर करवा के ही मानेंगे, और गवर्नमेंट से भी यही आशा करते हैं कि वो ज़रूर हमारा समायोजन करेगी। क्या नाम है? कृष्ण गोपाल नाम है। स्पिनिंग मिल का चेयरमैन श्रवण कुमार। इस भाजपा की गलत नीतियों के कारण ये हमारी स्पिनिंग मिल जो बहुत ही ऐतिहासिक मिल थी, ये बंद हो चुकी है। भाजपा ने कुछ भी इन स्पिनिंग मिल के लिए कुछ भी नहीं किया। हमने बहुत संघर्ष किया पर उन्होंने हमारी कोई सुनवाई नहीं की। उनकी सरकार चली गई, अब हमें जो कांग्रेस सरकार आई है इन पर विश्वास है, हम इनके साथ हैं। और सौरभ राठौर जी हमारे दिन रात हमारा साथ दिया है और दिन रात हमारे साथ खड़े हुए हैं। और हमारे कई गणमान्य व्यक्ति जो ऐसे हैं जो हमारे पास दिन रात हमारा साथ दिया, हमारे साथ खड़े रहे, हम भी उनके साथ हैं। हम आगे संघर्ष करेंगे और बहुत तगड़ा संघर्ष करेंगे, और जितने हैं श्रमिकों को लगा के छोड़ेंगे, ये हमारा विश्वास है। और स्पिनिंग मिल को चालू करवा के छोड़ेंगे, ये भी हमारा विश्वास है। ये हमारा वादा है आप लोगों से। धन्यवाद। ये शिप का इंजन है, पानी वाला जहाज। हाँ अच्छा ये ये अंदर है, ये नहीं तो अच्छा बहुत तगड़ा है स्कोडा का। अच्छा। आपके इतने तो पिस्टन है इसके। ओए होए होए। हिंदुस्तान का इंडिया में बना वैसा जनरेटर है ये। तो दिया, लेकिन हम समायोजन की आस करते हैं काफ़ी दिन, हमारा 4 साल हो गए यहाँ बैठे हुए, अभी तक जो समायोजन नहीं हुआ। सरकार से यही निवेदन करते हैं कि हमारा जल्दी से जल्दी समायोजन किया जाए ताकि हम कहीं जाके अपना सेटल हो जाएं।